डूड कॉर्नर में कैमरा लगाए छोटा वाला, मैं फिर भी बात कर रहा हूँ। All right, so hey guys, what's up? Welcome back. It's your boy Nirmal Meena back it again with new vlog. Okay, so guys अभी सुबह के 8 बज चुके हैं एंड मैं अभी रूम पे बैठा हूँ। गाइज आज का ब्लॉग थोड़ा साइलेंटली तरीके से होने वाला है। मेन गोल गाइज ये ब्लॉग मैं अपने कॉलेज पे बनाने वाला हूँ कि हमारे कॉलेज लाइफ कैसी है एंड हम वहाँ पे जाके क्या करते हैं, वापस हम कैसे आते हैं। तो गाइज ये चीज के ऊपर बनाने वाला हूँ मैं, और ये ब्लॉग थोड़ा साइलेंटली है क्योंकि गाइज मैं चाहूंगा कि मेरा ब्लॉग अच्छा बनाए और लड़कों को पता भी नहीं होना चाहिए गाइज। वैसे आप तो तब जाके ज्यादा रिएक्ट मिलता है एंड अच्छा मजा भी आता है। तो अभी 8 बज चुके हैं और मुझे 9:30 बजे के कॉलेज निकलना है, तो चलते हैं एंड देखते हैं गाइस। Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just डूड अभी मैं कॉलेज के बाहर हूँ एंड कत्ते साइलेंट ब्लॉग है, किसी को पता नहीं लगने दे सकता कि मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. डूड कॉर्नर में कैमरा लगाए छोटा वाला, मैं फिर भी बात कर रहा हूँ। I know where we can go, where the sunrise lasts forever, and it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. गाइज अभी इंटरवल लग चुकी है एंड हम इधर बाहर ग्राउंड में घूम रहे हैं एंड गाइज ये मेरा फ्रेंड है। मैंने बस इसको बताया कि मैं आज एक साइलेंटली ब्लॉग बना रहा हूँ। एंड इस टाइम हम अभी क्लास में आ चुके हैं, अभी 2 बज गए एंड नियरली 40-50 मिनट बाद में हम यहाँ से रूम के लिए जाने वाले हैं। एंड डूड अभी एक मेरा क्लासमेट था, उसको पता चल गया कि मैं ब्लॉग शूट कर रहा हूँ। तो गाइस उसने सबको बोल दिया, मैं क्या बताऊँ, मैं सबसे स्ट्रेंज रहना चाहता था और सबको पता चल गया। और मैं पढ़ रहा हूँ Where the sunrise lasts forever, and it's all you and me. We'll kiss. गाइज हमारी छुट्टी हो गई है, बाय बाय। गाइज कॉलेज वो जगह है जहाँ पे हमें अलग अलग फ्रेंड्स मिलते हैं एंड वहाँ पे हम स्टडी के साथ साथ एंजॉय भी करते हैं। गाइज ये ब्लॉग 3 से 4 मिनट का है, बट इसको बनाने और एडिट करने के लिए मुझे पूरा दिन लग गया है। तो गाइज I hope you enjoyed this video. If you did, then make sure subscribe my YouTube channel. And guys अगर तुम लोग मुझे Instagram पे फॉलो नहीं करते हो तो फॉलो करो, निर्मल मीणा मेरी आईडी है। वहाँ पे मेरे वीडियो की जो भी अपडेट्स होती है वो मैं पहले शेयर कर देता हूँ। एंड I'll see you guys in the next video. Bye, take care. और गाइज चैनल सब्सक्राइब करके ही जाना।